بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فأصبحت يوما قريبا منه ونحن نسير فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار قال لقد سألتني عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله عليه تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر ایک دفعہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر پہ جا رہا تھا تو سفر میں کافی لوگ شریک تھے فأصبحت يوما قريبا منه ایک دن صبح کے وقت مجھے موقع ملا اور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب قریب سفر کرنے لگا جس میں مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنے کا موقع مل گیا وَنَحْنُ نَسِيرُ اور یہ ایسی حالت تھی کہ ہم جا رہے تھے کھڑے نہیں تھے جاتے جاتے میں نے پوچھا فَقُلْتُ يَا رَسُولَ اللَّهِ میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخبرنی بعمل يدخلنی الجنہ ویباعدنی من النار مجھے ایسا کام بتا دیجئے کہ جسے کر کے میں جنت میں داخل ہو جاؤں اور جہنم سے دور ہو جاؤں اس عمل کے سبب میں جنت میں داخل ہو جاؤں اور وہ عمل مجھے جہنم سے دور کر دے ایک حرص ہوتی ہے آخرت کی اللہ کے رضا کی قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقد سألتنی عن عظیم تم نے بہت بڑی بات پوچھی بہت اہم بات پوچھی بہت بڑی اور بہت اہم بات پوچھی شاگرد کو تسلی بھی دی اور تھپکی بھی دی شاباش دی شاباش دینا بھی حصہ ہے تعلیم کا وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ اور یہ بات آسان بھی ہے عظیم کا معنی کبھی لوگ لیتے ہیں مشکل کام تم نے بڑی مشکل بات کی یہ کام تو بڑا مشکل ہے تو بتایا بھی دے عظیم کے لفظ میں یہ بات شامل ہے مشکل بھی ہے لیکن ساتھ یہ بھی بتا دی ایمان کا معلم ہے حقیقی معنوں میں داعی ہے تو نہیں آسان ہے اگر اللہ آسان کر دے تو وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ مشکل کام نہیں ہے جس کے لئے اللہ آسان بنا دے اس کے لئے آسان ہے وہ بات کیا ہے تَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْعًا جدری کسان نزیدل تشتمخ کی رش جدری کسان دلتم دے دالتا دین لری کنم بدلتا تشتمخ کی رش پہلی بات یہ ہے کہ تعبد اللہ ولا تشرک بہ شیئا اللہ کی بندگی کرو اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو یعنی تعبد اللہ تم اللہ کی بندگی کرو گے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرو گے یہ انداز ہے الگ میں نے تمہیں کہہ دیا اور تم نے اس طرح کیا پھر میں نے ایسا بیان کیا اس میں مبالغہ زیادہ ہے عربی کا اپنا انداز ہے
و تقیم الصلاۃ اور نماز قائم رکھو گے و تؤتی الزکاۃ اور زکات ادا کرو گے و تصوم رمضان رمضان کے روزے رکھو گے و تحج البیت اور بیت اللہ کا حج کرو ثم قال پھر فرمایا الا ادلک علی ابواب الخیر تمہیں خیر اور نیکی کے دروازے نہ بتاؤں کہ جس سے تم نیکی کے اندر داخل ہو جاؤ دروازے کھلے اور تم نیکی کے اندر چلے جاؤ الصوم جنہ ہے روزہ ڈھال ہے رمضان کے علاوہ روزہ اس طرح شوال کے 6 روزے ہیں ہر مہینے کے ایام 20 ہیں ہر ہفتے کے جمعرات اور پیر کے روزے ہیں الصوم جنہ روزہ گناہوں سے یا جہنم سے یا اللہ کی ناراضگی سے بچنے کا ایک ڈھال ہے ڈھال جسے آپ دشمن کا وار روکتے ہیں وَالصَّدَقَةُ تُطْفِئُ الْخَطِيئَةَ كَمَا تُطْفِئُ الْمَاءُ النَّارَ صدقہ صدقہ کا معنی ہم عام طور پر خیرات کہتے ہیں اور خیرات کا تصور ہمارے ذہن میں یہ ہے کہ دیگوں میں پکایا جائے اور سانڈا کو ذبح کیا جائے حالانکہ صدقہ اس مال کو کہتے ہیں جو آپ کسی چیز اور کسی بات پر تصدیق کرنے کی بنیاد پر کہ ہاں یہ بات درست ہے اس لیے میں اس پر پیسہ خرچ کر رہا ہوں میرے نزدیک میں اس بات کی تصدیق کرتا ہوں کہ یہ کام ٹھیک ہے اللہ نے جو فرض کیا ہے زکوٰۃ یہ ٹھیک ہے جو مسجد بنانا ہے جو جہاد میں چندہ مثال کے طور پر جو غریب کو کھانا کھلانا ہے میں اس بات کی تصدیق کرتا ہوں میں مانتا ہوں اور میں اپنی اور میں اس بات کا قائل ہوں اور اس کی نشانی کے طور پر میں مال خرچ کرنا تو آسان بات تو نہیں ہے تو اس کو صدقہ اس لیے کہتے ہیں کہ یہ اس دعوے کی تصدیق ہوتی ہے جو دعویٰ آدمی کے سامنے پیش کیا جاتا ہے جس پر آدمی خرچ کرتا ہے وہ اس دعوے یا اس فکر یا اس نظریے یہ اس کی تصدیق ہے صدقہ تو تطفئ الخطیئہ یہ گناہوں کو ایسا مارتی ہے یعنی اس کو ختم اس کی تاثیر کو اس کی گرمی کو ختم دیکھیں نا گناہ کی تشبیہ دے دی آگ سے تطفئ اطفاء عربی زبان میں آگ بجھانے کو کہتے ہیں الصدقہ تو تطفئ الخطیئہ صدقہ گناہوں کو بجھاتی ہے بجھنے کا اختوں کی نسنگ ہمارے ملکہ کہنا ملکہ خدا رسدہ پا رہا ہوئی خواہ اصل کی لائٹ ملکہ نمو یہ سادہ مر گئے انہوں آگا با حالت لاہور کے منہ سر سبق ہوئے نہ آیا اوزل منہ سملاستو کمرہ کے رمات ہوئی چی بل مر دغت بل پنجاب والے مر گئے تو ہوئی کہ میں اس بلب کو قتل کر دوں آگا با یہاں قتل کر قتل کر دوں قتل کرنا دے دے پارا نرازی اردو کے دے دے پارا رازی بجھانا بلب بجھانا بجھنا یا بجھانا اس کا تعلق آپ سے ہے تو گناہ گویا کہ آگ ہے بس اگر یہ مسلمانوں کے دماغ میں یہ بات آ جائے کہ گناہ آگ ہے اب یہ ماچس پڑی ہے ساتھ اب یہ آگ ہے اس پورے گھر کے جلانے کے لیے کافی ہے آپ اس کو جیب میں بھی رکھتے ہیں لیکن ہے آگ اسی طرح دنیا اس کی شکل بس صرف اس میں فرق ہے کہ آپ تیلے کو اس پہ لگائے ذرا اب پتہ چلے گا کہ آگ ہے کہ نہیں ہے تو گناہ آگ ہے بس ہمیں آگ کی شکل میں اس لیے نظر نہیں آتا گناہ کہ اب اس میں ایک شرط باقی ہے وہ شرط کیا ہے کہ جب یہ آنکھیں بند ہو جائیں اور ہم ذرا اس زمین سے نیچے تھوڑا سا ایک گز دو گز نیچے چلے جائیں بس پتہ چلے گا الصدقہ تو تطفئ الخطیئہ صدقہ گناہوں کو اس طرح بجھاتا ہے کما تطفئ الماء النار جس طرح پانی آگ کو بجھاتی ہے پانی آگ کو بجھاتا ہے وصلاۃ الرجل من جوف اللیل اور تیسری بات جس کی طرف میں تمہیں متوجہ کر دیتا ہوں وہ آدمی مسلمان کی نماز ہے رات کے بالکل درمیانی حصے میں جب درمیانہ حصہ گزر جائے
उसी वक्त आदमी उठे और नमाज पढ़ ले। सुम्मा तला, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत की तिलावत की। तताजाफा जुनूबहुम अनिल मबाजिअ, मोमिन वो लोग हैं कि जिनके पहलू अपने बिस्तरों से दूर रहते हैं। और यदऊना रब्बहुम खौफन व तमअ व मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, अपने रब को पुकारते हैं खौफ की हालत में भी, तमा की हालत में भी, और जो रिज़्क़ हमने उनको दी है उसमें से खर्च करते हैं। और फिर आगे फिर फरमाया फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिया लहुम मिन कुर्रति आयुन, ऐसे लोगों को पता नहीं है कि उनकी आंखों की ठंडक के लिए क्या कुछ तैयार किया गया है, किसी को पता नहीं चल सकता। फला तअलमु नफ्सुम, किसी को मालूम नहीं हो सकता, दुनिया में उसको मालूम नहीं हो सकता कि ऐसे लोगों की आंखों की ठंडक के लिए क्या कुछ तैयार किया गया है। और जज़ाअन बिमा कानू यअमलून, ये इनके आमाल का अच्छा बदला है। ये आयत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी। सुम्मा काला, फिर फरमाया अला उखबिरुका बिरअसिल अम्र कुल्लिही व अमूदिही व ज़िरवति सिनामिही, क्या तुम्हें न बताऊं कि सारे मामलात की जड़ क्या है, सारे दीन की जड़ क्या है, वो अमूद ही और दीन का सुतून क्या चीज है जिस पे दीन कायम है, वो ज़िरवतु सिनामिही और दीन की बुलंदी की अलामत और निशानी क्या चीज है। एक चीज के लिए तीन बातें बता दी, बुनियाद, सुतून और इसकी बुलंदी की निशानी, जिस तरह कुहान होता है, कब नहीं कब, ज़िरवा कब तो सिनाम कब तो हुए, जरूरत आ गया उचित हिस्सा, जरूरत सिनाम ही कुहान का ऊपर वाला हिस्सा। कुल तो बलाया रसूल अल्लाह, मैंने कहा अल्लाह का रसूल हाँ हाँ जरूर बताइए। अखज़ बिलिसान ही, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जबान को पकड़ लिया, जबान को पकड़ लिया। काला, फरमाया कुफ़ अलैका हाज़ा, अपने जबान को, अपने आप को अपनी जरर से, इस जबान की जरर से बचाने के लिए इसको बंद रखो। इसका असल तर्जमा यही, अपना आप खुद को इस जबान के जरर से बचने के लिए इसको लगाम दो, इसको बंद कर दो। फकुल तो या नबी अल्लाह, मैंने कहा ए अल्लाह के रसूल, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व इन्ना लमुआखज़ून मिम्मा नतकल्लम, हमारी पकड़ सिर्फ बातों पर भी होगी, हमें हमें बातों पर भी पकड़ा जाएगा। फकाला, नबी सल्लम ने फरमाया सकेलत का उम्मू का, तुम्हारी माँ तुम्हें रोए, या मुआज़ وهل يكب الناس في النار على وجوههم او على مناخرهم الا حصائد السنتهم, जो लोग जहन्नम में ऊंधे मुंह गिराए जाते हैं वो तो इसीलिए गिराए जाते हैं कि उन्होंने जबान को ऐसा चलाया जिस तरह फसल काटने के लिए आदमी वो कटाई के औजार चलाता है, मिनजल जिसको हम लोर दरांती, जिस तरह दरांती चलाते हैं और दरांती फिर उसको नहीं देती कि क्या काटने की है और क्या नहीं है, जिस चीज को तुम पकड़ लो उस पर चला दो तो सारे काट देती है। तो जहन्नम में जो लोग ऊंधे मुंह गिराए जाएंगे, उनके गुनाहों में से तो एक गुनाह यही भी है ना कि उन्होंने जबान को ऐसा चलाना शुरू कर दिया था कि ये न देखा कि सही है कि गलत है, बस चलाना शुरू कर दिया और ये समझा कि नहीं इसमें कुछ कुछ भी नहीं होगा। इस हदीस में तो बड़ी चीजें हैं लेकिन एक इस तरतीब पर गौर कर ले। सबसे पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुनियादी बातें बताई, अल्लाह की इबादत, शिर्क न करना, फिर नमाज, रोजा, यानी ईमान और इस्लाम की बात पहले बता दी जो जन्नत में ले जाने वाली है। फिर उसके बाद तरगीब के तौर पर अबवाबुल खैर बता दिए कि नीकी के कुछ और काम भी हैं, और फिर जिस शर से बचने की जरूरत थी और वो शर बज़ाहिर तो मामूली सा लगता था लेकिन है वो बड़ा खतरनाक, उसकी तरफ मुतवज्जी किया।
तो ये तरतीब को देखे, ये नबी के बगैर इस तरतीब का लिहाज रखना मुमकिन नहीं है, नबी ही कर सकता है। इसी मौजू पर एक दो हदीसें और भी हैं, उन भी सुन ले। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, समिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना, इन्नल अब्द लयतकल्लम बिल कलिमा, बंदा कभी कभी मुंह से कुछ बात निकालता है, यंजिलु बिहा फिन्नारे अबअद मा बैनल मशरिक वल मगरिब, जिसकी वजह से वो जहन्नम के इतनी गहराई में जा पहुंचता है कि वो गहराई आसमान और जमीन के दरमियान की तरह है, इतनी गहराई में वो जा पहुंचता है, और वो सिर्फ इस बात पर कि वो जबान से कुछ बात निकालता है, वो निकालने की नहीं थी। दूसरी तीसरी हदीस, इन्नल अब्दा, वो भी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, बुखारी में मुस्लिम में, ये सारे बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, इन्नल अब्द लयतकल्लम बिल कलिमति मिन रिद्वान अल्लाह, कभी कभी बंदा अल्लाह की रजा की कोई बात कह देता है, ला युल्की बिहा बालन, वो उसकी कोई परवाह नहीं करता, वो नहीं समझता कि मैंने बड़ी अच्छी कोई बात की होगी, उसके जहन में ये नहीं है कि इतनी बड़ी अच्छी बात होगी, यरफाउल्लाह बिहा दरजातिन, अल्लाह ताला को इलम है कि ये कितनी अहमियत की बात है, दुनिया के खरीदार को अगर मेरे पास कोई चीज हो और वो ज्यादा कीमती चीज हो और मुझे इसकी कीमत का पता ना हो और मैं कहूँ ये 10 रुपए की है और अगला समझता हो कि ये तो 1000 रुपए की है, वो कहते हाँ 10 रुपए की नहीं 20 रुपए की दे दो, लेकिन वो मुझे नहीं कहेगा कि ये 1000 रुपए की है, अल्लाह को तो इलम है कि इसका कलमा कितने अजर का है, तो अल्लाह ताला उसको दर्जात तक पहुंचा देता है। इन्नल अब्द लयतकल्लम बिल कलिमति मिन सखतिल्लाह, और कभी ऐसा होता है कि आदमी अल्लाह की नाराजगी की कोई बात कह देता है, ला युल्की लहा बालन, और वो बेपरवाह होकर, लाउबाली होकर, इस तरह हमारे उर्दू में कहते हैं लाउबाली, हमने अरबी में ये लाउबाली होना चाहिए लेकिन हम तो लाउबाली कहते हैं, लाउबाली कहने में मैं बेपरवाह हूं, वो लाउबाली है, वो मैं बेपरवाह हूं, इसका यही माना हुआ, उबाली मैं, युबाली वो, ला युबाली परवाह नहीं रखता, यह हुई बिहाफी जहन्नम, लेकिन उसकी वजह से वो जहन्नम में गिरता है। अनिल बराए इब्न आज़िब कहते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कुछ नसीहतें की, उसमें ये बात शामिल थी, फरमाया अतइमिल जायअ, भूखे को खाना खिलाओ, खाना खिलाना सवाब है लेकिन भूखे को खाना खिलाना सवाब है, यानी मुहताज की हाजत पूरी करना सवाब है, जरूरतमंद की जरूरत पूरी करना सवाब है, वस्क ज़मान, और प्यासे को पानी पिलाओ और भूखे को खाना खिलाओ, वह मुर बिल मारूफ एवं हानिल मुनकर, और मारूफ का हुक्म दो अगर तुम्हारे पास बस है, कुवत है, और मुनकर से रोको, वरना जबान से तो कर सकते हो, जबान से भी नहीं तो दिल से तो कर सकते हो, इल्लम तो तक जाने का, अगर तुम इसकी ताकत और बस नहीं रखते, फकुफ लिसान का इल्ला मिन खैर, तो अपनी जबान को बंद रखो सिवाय खैर के बात, खैर की बात ना कह सको तो चुप रहो। एक और हदीस भी फरमाई, इस्मात मन क्या यूमिन बिल्लाह वल यौमिल आखिर, जो शख्स भी अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान रखता हो, फल यकुल खैरन, या तो वो खैर की कोई बात कहे, और यस्मुत, या वो चुप रहे। आपको अंदाजा हो चुका होगा कि आज के दर्स में मैंने जिस मौजू का इंतखाब किया है वो कफुल लिसान, जबान को अपने काबू में रखना, और इसीलिए मैंने ये सारी अहादीस जमा की है। जबान की अहमियत, इसका तो बड़ा फलसफा है, वो फलसफा पूरा जिक्र करना उसकी जरूरत नहीं है, लेकिन आपको पता है ये चेहरा आप ले लें, इस पूरे चेहरे में अल्लाह ताला ने जितनी चीजें बनाई हैं वो सब दो दो हैं,
नाक तो एक है लेकिन उसके अंदर वो स्टेमे दो हैं, क्या कहते हैं, नथने, और चेहरे के तरफ भी दो हैं, कान भी दो हैं, आंखें भी दो हैं, जबड़े भी दो हैं, होंठ भी दो हैं, लेकिन जुबान एक है। फिर जुबान को देखे, आंखों को देखे और कानों को देखे। कानों के लिए कोई वो नहीं है, वो ढक्कन नहीं है, खुले हुए हैं, हमेशा खुले हुए हैं। आंखों के लिए ढक्कन है लेकिन एक है, नरम से ढक्कन है, नरम से पर्दे हैं। और जबान के लिए दो किस्म के ढक्कन है, एक होंठ है दादा का बन के दादा, इसका माना यह है कि कान से सुनने में कभी आप बगैर गैर इख्तियारी तौर पर भी आप कुछ चीजें सुन लेते हैं, आप न चाहते हुए भी कभी सुने। हम कभी गाड़ी में जा रहे होते हैं और उसमें वो गाने बजाने शुरू कर देते हैं, हम न चाहते हुए भी क्या करें, रास्ते पे जाते हैं कोई किसी को गाली देता है, हम न चाहते हुए भी उसको सुन लेते हैं। बाजार में जाते हैं किसी दुकान से गाने की आवाज आती है, न चाहते हुए भी हम सुन लेते हैं, इस पे कोई हर्ज नहीं है, इस पे कोई गुनाह नहीं है। देखने के लिए आंखों को खोलना पड़ता है, इसलिए कुरान ने फरमाया वर्गुद मिन सौतिक, हजरत लुकमान अपने बेटे को नसीहत करते हैं कि अपनी आवाज, वो तो आवाज के बारे में, वकुल लिल मोमिनीन यगुद्दू मिन अबसारहिम, मोमिनों को कह दो कि अपनी कुछ नजरों को नीचे कर दें, नजरों को नीचे कर दें, ये हमारे इख्तियार में है कि आप नजर को नीचे कर दें। और जबान खोलने के लिए हमें दो दरवाजे खोलने पड़ते हैं, एक होंठों का दरवाजा है और एक दांतों का दरवाजा है। बोया कि पूरे जिस्म में दांतों जैसे मजबूत पत्थरों का किला सिर्फ जबान के लिए है, इसका मतलब यह कि बड़ी खतरनाक चीज है जिसके लिए पत्थरों का किला बनाया गया है। हालांकि लोग उसको सबसे ज्यादा कम खतरनाक चीज समझते हैं और मुसलसल इसको चलाते रहते हैं। चलाने का माना यह है, देखो दो पुरुष खाली दिखा मतलब तरफ बल छोकरा बोलेगा चरश, तो इसको चलाने के लिए इरादे की जरूरत होनी चाहिए, इसको खोलने के लिए दो दरवाजे खोलने जैसी जैसे इरादे या जैसे आजम की जरूरत होनी चाहिए। हम फटाफट बगैर इरादे के दोनों दरवाजे फौरन खोल लेते हैं। उलमा ने इसके बारे में बड़ी बातें लिखी हैं। कुरान मजीद में सिर्फ जबान की बात को बड़े एताब के अंदाज में, मलामत के अंदाज में, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा पर जो बोहतान लगाया गया वो तो जिस वहां पे तीन किस्म के लोग थे, कुरान ने तीन किस्म के लोगों का तज़किरा किया। एक बोहतान लगाने वाले थे, उसमें दो किस्म लोग थे, एक वल्लज़ी तवल्ला किबरहु, एक है अल्लज़ीन जाऊ बिल इफ, जिन लोगों ने बोहतान लगाई। दूसरे किस्म के लोग थे वल्लज़ी तवल्ला किबरहु, जिसने उसका उसकी सरबराही की, जो सरगना था उसका, उसके बारे में फरमाया लहू अज़ाबुन अलीम, अज़ीम, उसके लिए बड़ा दर्दनाक अज़ाब। लेकिन ये तो लगाने वाले थे, दूसरी मलामत उन लोगों के लिए थी जो आम मुसलमान थे, इल्जाम तो उन्होंने नहीं लगाया लेकिन इस बात पर वो जबान से तबसरे तो कर रहे थे। अच्छा कैसा हुआ वो, उसका जिक्र वो क्या हुआ, लोग क्या कहते हैं। कुरान ने उनके बारे में फरमाया इज तलक्कौनहु बिअलसिनतिकुम व तकूलून बिअफवाहिकुम मा लैसा लकुम बिही इल्म وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ।
इस तलक्कौनहु बिअलसनतकुम, जब तुम इस बात को एक शख्स दूसरी शख्स की तरफ मुंतकिल कर रहे थे अपनी जबान के जरिए। वतकूलून बिअफवाहकुम, और तुम अपनी मुंहों से और अपनी जबानों से ऐसी बातें कह रहे थे, मालैस फी कुलूबकुम, जो तुम्हारे दिलों में नहीं थी। यानी कभी कभी बात दिल में नहीं होती, सिर्फ जबान पर वो बात आ जाती है। वतहसबूनहु हैनन, और तुम इसे मामूली समझते थे कि चलो मेरे दिल में तो इस तरह की बात नहीं है कि हजरत आयशा ऐसी ऐसी है, बस सिर्फ मजलिस में ये बात हो रही थी तो मैंने भी कह दी कि हो सकता है इंसान से गलती ना हो, सकता इस तरह की कोई बात की हो, सिर्फ जबानी बात। वहुवा इंदल्लाह अज़ीम, लेकिन अल्लाह के नजदीक बहुत बड़ी बात थी, बहुत बड़ी बात। तो वो बात भी अल्लाह के नजदीक बड़े गुनाह की बात होती है कि चाहे आदमी के दिल में वो बात ना हो, आदमी उस पर अकीदा ना रखता हो, लेकिन जबान से ऐसा गलत लफ्ज निकाल दे, उस पर भी सजा होगी। और फिर फरमाया लौला इस्समितुमूहु कुल्तुम मा यकूनु लना अन नतकल्लम बिहादा, ऐसा क्यों नहीं हुआ कि जब तुमने इस बात को सुन लिया, इस बहतान को सुन लिया, तो फौरन तुमने क्यों ना कहा मा यकूनु लना अन नतकल्लम बिहादा, हमारे लिए मुनासिब नहीं है कि हम इस पर अपना मुंह चलाए, अपनी जबान चलाए। अन नतकल्लम, दिल में ना, कि दिल में रखने की बात नहीं थी। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि तुम्हारे दिल में इस बात ने जगह की हुई थी, लेकिन तुम्हें ये तो करना चाहिए था कि तुम जबान को क्यों चलाते। लौला इस्समितुमूहु कुल्तुम मा यकूनु लना अन नतकल्लम बिहादा सुभानक हाज़ा बुहतानुन अज़ीम। इसमें ये तीनों बातें फिर आपके गौर के लिए है, कुरान मजीद फिर आप उठाएं, लेकिन आज मैंने इस हवाले से मजीद दो तीन बातें और करनी है। ये बात तो दुरुस्त है कि जबान से गीबत, चुगली, किसी की बेइज्जती, किसी को गाली देना, वैसे बगैर किसी तहकीक के एक बात को दूसरे तक मुंतकिल करना, ये सारी चीजें उसमें आ जाती है। और मेरे ख्याल में उसकी शनात या कबाहत या उसकी खतरनाकी के लिए ये बातें काफी थी जो अभी तक हो चुकी हैं, लेकिन इन चीजों का एक पहलू है, मैं उसकी तरफ आपकी तवज्जो दिलाता हूं। कभी कभी हमारी जबानों पर ऐसे लतीफे या ऐसे अल्फाज जारी होते हैं कि आज तक मैंने नहीं सुना कि किसी ने उसकी कोई परवाह की हो, या किसी ने उसकी तरफ कोई तवज्जो दी हो, या किसी ने उसके बारे में सोचा हो कि भाई ये चीजें गलत हैं। हमारी उर्दू जबान में बहाने के लिए एक लफ्ज बोला जाता है लंतरानी, ये तुम्हारी लंतरानियां मुझसे बर्दाश्त नहीं होती, लेकिन आप उर्दू मुहावरे देखें लंतरानियां। अब जाहिर है कि आपने पढ़ लिया है कुरान मजीद में लंतरानी, मूसा अलैहिस्सलाम जब अल्लाह ताला से हम कलाम होते हैं तो फिर अल्लाह ताला से मुतार रब अरिनी अंजुर इलेक, मेरे रब मुझे अपना आप दिखा, मैं तो काल लन तरानी, अल्लाह ने फरमाया नहीं तू मुझे नहीं देख सकता, यानी दुनिया में तू मुझे नहीं देख सकता। अब उर्दू में ये बात कहां से आ गई, इधर से आ गई, उर्दू लन तरानी से आ गई लन तरानी, लेकिन माना क्या बनाया। उर्दू में आप कोई भी डिक्शनरी उठाएं तो उसमें लंतरानी का माना है ऐसा बहाना कि एक आदमी एक काम कर सकता है लेकिन वो बहाने बनाता है। समझ में आ गई बात, तो पुख्तो के वो सड़ी हुई बल चाना बेलचा उखता हुए माले बेलचा आके दरवाजे होता वोड़ा बोला अगर यार माँ बेलचा के मास्टर तुम न कड़ी दी ये मास्टर में पे तुम न कड़ी अगर खुदे देगा कि बेलचा के शोक मास्टर तुम न कही एक बाना वाले मारा था उगड़ो को जगड़ा कह रहा मैदान तक कसम बाना। तो उर्दू में लंतरानी का माना है बहाने, जान छुड़ाई के लिए बहाने। तो क्या ये उन अल्फाज में शामिल नहीं है कि हम जबान से लंतरानी का माना तो बहाने बनाए लेकिन हमें पता है कि लंतरानी के लफ्ज का माना क्या मतलब है कि अल्लाह ताला मूसा अलैहिस्सलाम से जान छुड़ाने के लिए बहाने कर रहा था।
मंत्र कुल हुवल्लाह पढ़ती है। सड़े हो गए कड़की की परेखे अटकी क्या ना, तो उर्दू में कहते हैं आंत में कुल हुवल्लाह पढ़ती है। अच्छा, कुल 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 हुवल्लाह कड़ कड़ यानी आंतड़ियों की आवाज, उस आवाज के लिए ताबीर क्या है कुल हुवल्लाह। ये कुल हुवल्लाह अहद सूरह अल इखलास की तौहीद नहीं है, कुल हुवल्लाह पढ़ती है। अकबर जलालुद्दीन अकबर ने उसको सही माने में दलालुद्दीन अकबर कहना चाहिए, जलालुद्दीन अकबर की बजाय दलालुद्दीन अकबर कहना चाहिए। उसने दीदा और दानिश्ता बाकायदा लोग बुलाए थे कि हम उर्दू में ऐसे अल्फाज शामिल कर दे जिससे दीन में दीन की तौहीन का कोई पहलू निकलता। उस पर आप सोचे उर्दू अदब की चीजें देखें। तो उसने खलीफा हज्जाम के लिए मुकर्रर किया कि खलीफा किसको कहेंगे, हज्जाम को। बाद इलाकों में मैंने खुद देखा है वो तो खलीफा हज्जाम को कहते खलीफा। हालांकि या दाऊद इन्ना जालना के खलीफतन फिल अर्द वाइज कॉल रब कलिल मलाइकत इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा। ये कुरान के अल्फाज, ये जो उर्दू में और पश्तों में भी कहते हैं यार अजीद खुरेरा पारा में बदिश मैं कैसे यार अजीद खुरेरा पारा में बदिश अजीद खुरेरा पारा रफर जगड़क। अरे मतलब सुने यानी बिलावज फलान का फलान के साथ खुदा वास्ते बैर है, उर्दू में कहते हैं अल्लाह वास्ते बैर, खुदा वास्ते बैर यानी बिलावजा। इसका माना यह हुआ कि जो काम अल्लाह के लिए किया जाए वो बिलावजा, उसका कोई फायदा नहीं होता, बेफायदा काम नऊज बिल्ला। ये समझाना मकसूद है ना, खुदा वास्ते बैर यानी बिलावजा। तो इसका मतलब यह हुआ कि जो काम अल्लाह के लिए किया जाए वो बिलावजा है, नहीं करना, नहीं करना चाहिए था, वो काम करना चाहिए था जो दुनिया के लिए किया जाना चाहिए, जो जिसमें दुनिया का कोई फायदा हो। तो ये चीज है हमारे लोगों में, और ये बिल्कुल ये लतीफे, ये जो लतीफे होते हैं हमारे यहां जबान से आम खास हैं जी। तीन बेवकूफ रास्ते जा रहे थे समंदर के किनारे किनारे, तो एक बेवकूफ ने दूसरे से कहा कि अगर समंदर पे आग लग जाए तो मछलियां कहां जाएंगी, हो तो लोग हंस पड़ते। तो दूसरे बेवकूफ ने ये दरख्तों पर चढ़ जाएंगे, मछलियां दरख्तों पर चढ़ जाएंगी। तो तीसरे ने कहा ये कोई भैंसे हैं कि दरख्तों पर चढ़ जाएं। तो ये दूसरे दो बातों पर, ये पहली बात भी कि समंदर पर आग लग जाए तो कुरान तुम्हें नहीं बताया वह इज़ल बिहार व सुज्जिरत, जब जहन्नम पर आग लगाई जाएगी। तो ये अकीदे का मजाक नहीं हुआ, कैसे अंदाज से हुआ, किस अंदाज से, किस तरीके से। और इसके करीब करीब हम स्कूल में थे उस जमाने की मुझे याद है लतीफा कि उस्ताद ने बच्चे से पूछा बेटा बताओ, शागिर्द से पूछा बताओ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन उस खास मकदार में मिलकर क्या बन जाता है। तो उसको नहीं मालूम था, तो कहता है हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिलकर क्या होता है। इसने कहा वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। तो हाँ हाँ लोग हंस पड़ते हैं। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब यह है कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जब मिलता है तो लाजमन उससे पानी बनेगा, खुदा चाहे या न चाहे। और जो लोग ये कहते हैं कि वही होगा जो मंजूर खुदा होगा वो बेवकूफ है, इस बात का काबिल है कि उस पर हंस आ जाए। क्या ये अकीदा है। एक तरफ मुसलमानों को की सादगी को देख, सादगी मुस्लिम की देख और उनकी आयारी भी देख, एक तरफ मुसलमान अपनी सादगी और एक तरफ दूसरे को देखे कि वो किस किस मैदान के अंदर हमारा अकीदा बर्बाद करने पर तुले हुए। हम नहीं जानते भी अपने अकीदे का मजाक उड़ाते हैं, जबान से उड़ाते हैं, ये देती है कैसे हम तक पहुंचे। न चाहते हुए भी दिल में इस तरह की बात नहीं है लेकिन जबान पर तो है। जब हम लतीफा सुनते हैं, जब इस तरह की बात सुनते हैं तो हर एक उसको आगे मुंतकिल कर देता है।
ये जो पिछले दिनों पे पिछले साल मुझे याद है, मैंने क्लास में भी इसका तज़किरा किया बच्चों के सामने, मुझे किसी ने लतीफा सुनाया बल्कि भेजा, और वो भेजने वाला भी माशाल्लाह बड़ा आलिम है, आपकी जबान में दानिश्वर है। उस दानिश्वर ने मुझे लतीफा बनाया, लतीफा भेजा कि एक बच्ची जो है ना वो अपने दादा को या अपने बाप को कहती है कि जी मेरे लिए दुआ करे अल्लाह ताला मुझे कोई होशियार समझदार और अच्छा आदमी का रिश्ता मुझे मिले ताकि मेरी उस दवाजी जिंदगी का अच्छा आगाज हो। तो वो बाप या दादा, दादा उसको कहता है बेटे समझदार लोग शादियां नहीं करते। तो हाँ लोग हंस पड़ते हैं, इसीलिए उसने भी भेजा ना कि मैं भी इसको आगे भेजूं और लोग हंस पड़े। अच्छा समझदार लोग शादी नहीं करते, तो तुम्हारा ये नाना ये बेवकूफ था जिसकी ये मिसाल है, जिसने अपने जिस बच्ची ने अपने दादा से कह रहा था, तो उस बच्ची को नहीं चाहता कि उस अपने दादा को कहता है अपने अब्बा को कहता है कि अब्बा तू बेवकूफ है कि उसने शादी की। इसका क्या मतलब है कि वो लोग जो शादी करते हैं, जो निकाह में अपने आप को बंधाते हैं और जो जायज और हलाल तरीके से इंसानी जिंदगी की इस गाड़ी को आगे चलाते हैं वो बेवकूफ हैं, और जो शहवतरानियां करते हैं भौरे की तरह एक एक फूल की खुशबू लेते हैं जिस तरह यूरोप वाले हैं, तो ये क्या है, ये समझदार लोग हैं। मुसलमान नऊज़ बिल्लाह बेवकूफ है, हलाल और हराम की तमीज करने वाले बेवकूफ हैं, और जो हराम और हलाल की तमीज नहीं करते तो वो समझदार लोग हैं, कहते हैं समझदार लोग शादियां नहीं करते, और मुसलमान लोग इन चीजों को आगे फैलाते हैं। वो जो इससे पहले वाली बात पर मैंने आपको बताया कि जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर क्या बनता है, इसमें तो अकीदे की बड़ी बात है और वो जरा तफसील तलब है, इस वक्त मैं उसको नहीं मजीद नहीं खोलना चाहता कि दुनिया में जो असबाब के तहत जो काम होते हैं वो कैसे अंजाम पाते हैं। लेकिन एक बात याद रखे कि अल्लाह अगर न चाहे तो सवाल पैदा नहीं होता कि वो हो जाए, बाकी ये बात कि अल्लाह ताला ने उसके लिए मुकर्रर किया है कि तुम्हारा ये रास्ता है इस रास्ते पे जाओ, जब तक मैंने न कहा रुको मत, या लम्हे पर और सेकंड सेकंड पर अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको हुक्म देता है, ये दूसरी बात है। मेरी राय ये है कि ये दूसरी बात दुरुस्त है कि जर्रे जर्रे पर लम्हे पर एक एक सेकंड और एक एक सानिये पर अल्लाह रब्बुल आलमीन एक एक चीज की निगरानी करता है, ऐसा हो जाए ऐसा मत हो जाए। लेकिन हमें ये कहा जाता है कि नहीं नहीं, जो लोग कहते हैं कि वही होता है जो मंजूर खुदा होता है वो गलत कहते हैं। और आखिरी बात कि ये मौजू मेरे जहन में आया कैसे कि आज के लिए इस मौजू का इंतखाब करूं, आपको पता है फलस्तीन में क्या हो रहा है, गजा पर क्या हो रहा है, और मुसलमानों का किरदार क्या है। गैर मुस्लिमों में तो ऐसे भी है जिन्होंने यहूदियों का बाइकाट किया, ब्राजील ने और दूसरे लोगों ने, फ्रांस ने लोगों पर पाबंदी लगाई थी कि तुम जुलूस से मत निकालो वरना इतने इतने हजार डॉलर जुर्माना होगा, लेकिन लोग निकल आए और फिर निकल आए और फिर निकल आए, और आखिरकार हुकूमत फिर मजबूर हो गई और उन्होंने वो बात वापस ले ली, कहते कि निकलो। और ब्राजील के करीब चार पांच और मुल्कों ने बाइकाट किया, सफीर वापस बुलाए, उस पर वो बड़े शिखपा भी हुए। और मुझे याद है कि आयरलैंड के एक गांव वालों ने, जो मुसलमान नहीं है, आयरलैंड के एक गांव वालों ने मिलकर पूरे के पूरे इसराइली मसनूआत का बाइकाट कर दिया। बर्मिंघम में, यूके में, इंग्लैंड में, जो आप लोग जानते होंगे बर्मिंघम एक बहुत बड़ा, यानी समझे कि इंग्लैंड का दूसरा, लंदन से दूसरे नंबर पर बड़ा शहर है, वहां पे जो सिटी सेंटर है उस सिटी सेंटर में लोगों ने लेट कर मुजाहरा किया कि नहीं हम नहीं छोड़ेंगे। वहां पे मार्क स्पेंसर की दुकान है जो मशहूर यहूदी है, जो पाकिस्तानियों का रिश्तेदार भी है, पाकिस्तानियों का तो नहीं, एक पाकिस्तानी का रिश्तेदार है, ठीक है। वहां पे लोगों ने लेट कर उन दुकानों का रास्ता खोला, बर्मिंघम के सिटी सेंटर पर लोगों ने फलस्तीन का झंडा लहराया,
लेकिन मुसलमानों में ऐसे भी हैं, पता है आपको, कि यहूदियों को कहते हैं कि मारो जितना मार सकते हो, पैसे हम देंगे, लेकिन हमास को तुमने खत्म करना है, इख्वान मुस्लिमों को और हमास को तुमने खत्म करना है। ये चार शैतान जो है, शैतान चार शैतान उभर रहे हैं भू दुनिया में। समझ में आ गई बात? आप जानते होंगे चार शैतान। मैं इस बात पे और तो तबसरा नहीं करूंगा, वो तो आपको इलम है, लेकिन एक बात आई थी अखबार के अंदर, एक मुसलमान है, बड़ा लिखारी है, उसने इस फलस्तीन और हमास के कजिए पर रोना चाहा, तो रोना उसने इससे शुरू कर दिया कि ए अल्लाह तू कहाँ है, ए अल्लाह तू तो रहमान और रहीम है, ए अल्लाह तुम्हारी रहमत किधर गई, तुम ये चीखें नहीं सुन रहे हो, तुम ये बच्चों को नहीं देख रहे हो, तुम इन ख्वातीन की इसमतों को लुटते नहीं देख रहे हो, तुम इन अस्पतालों को नहीं देख रहे हो कि बर्बाद हो रहे हैं और बम भर रहे, ए अल्लाह तू मुझे तो, मैं बच्चा साथ था, मैंने कहा ये तो बड़ा बदबख्त है, तुम उनको छोड़ो, तुम तो यहूदियों का किरदार अदा कर रहे हो। आप हैरान होंगे कि मुझे कहते हैं कि तुम उस शख्स को जो गजा के आदमी के मजलूमों पर आंसू बहा रहा है, और तुम उसके कहते हो कि तुम यहूदियों का किरदार, नहीं नहीं गजा के लिए तो तुम ठीक हो, लेकिन अपने लिए तुम यहूदियों का किरदार अदा कर रहे हो। क्या तुम अल्लाह से ज्यादा मेहरबान हो कि तुम अल्लाह को नऊज़ बिल्लाह जगा रहे हो, अल्लाह की तवज्जो दूसरी तरफ है, तुम अल्लाह ताला को इस तरफ मुतवज्जे कर रहे हो? अपनी जबान को काबू में रखो, ये चीजें अल्लाह की तरफ से आजमाइश, इस पर अल्लाह ताला उनको भी आजमा रहा है जिन पे ये बातें हो रही, जिन पे ये बम बरस रहे हैं, उनको भी आजमा रहा है जो उनका तमाशा देख रहे हैं, और उनको भी आजमा रहा है जो कुछ भी नहीं कर सकते, अपना दिल खा रहे हैं। लेकिन अपना दिल खाने के लिए भी सिर्फ दिल के अंदर दर्द की बात काफी नहीं है, अपनी जबान को भी काबू में रखना चाहिए। क्या यहूदियों ने जो ये बात की थी कि जब कुरान ने इनसे मुतालबा किया कि अल्लाह के लिए खर्च कर दो, और इन्होंने कहा कि अच्छा अल्लाह ताला को नऊज बिल्ला फकीर हो गया, हम मालदार हैं और अल्लाह फकीर है, हमसे लेना चाहता है, हमसे मांगता है। لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء سنكتب ما قالوا। अल्लाह ने उन लोगों का कौल सुन लिया है, अल्लाह ने ये नहीं कह रहा कि इनका अकीदा था कि अल्लाह फकीर है और हम मालदार हैं, ये इनका, अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि ये उनका अकीदा था, अल्लाह ने ये फरमाया कि उनकी जबान ने ऐसी बात की, तो अल्लाह ने फरमाया لقد سمع الله قول الذين قالوا, अल्लाह ने सुन ली है, अल्लाह ने ये बात सुन ली कि जो लोग कहते हैं कि हम मालदार हैं और अल्लाह गरीब है, अल्लाह हमसे मांगता है, सनक्तुबु मा कालू, हम इसको लिखेंगे भी और फिर इनसे पूछेंगे। तो आजमाइश है ये आजमाइश है यहूदियों के लिए भी, आजमाइश यहूदियों पर इस तरह की बात आती तो नऊज़ बिल्लाह वो अल्लाह ताला पर इल्जामात और बहतानात की बुछार कर देते, ये तो इम्तिहान है। गजा के सारे लोगों का बदला लिया गया, एक के बदले हजार यहूदी मारे गए, लेकिन मैं जहन्नम में, मुझे क्या हुआ? तुम अपने लिए जहन्नम कमाना चाहते हो या जन्नत? ये बात करने की आप हैरान होंगे। एक आदमी अल्लाह के बारे में कहते हैं, अल्लाह तू कहां है, तू कहां? तुम्हारा, मैं ये नहीं कहता कि अकीदा, मैं ये कहना चाहता हूं कि जब मुसीबत आती है तो सबसे पहले तुम ये फिक्र करो कि ये मेरे लिए भी आजमाइश है। इब्राहिम जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे जब वफात पा रहे थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर खास ये फरमाया, तदमा उल आयनु व यहजुनुल कल्ब, आंख बहती है, व यहजुनुल कल्ब और दिल गमगीन है,
वला नकूलु इल्ला मा यर्दा रब्बुना, हम जबान से वो बात निकालेंगे जो अल्लाह को पसंद आए, हम जबान से वो बात नहीं निकालेंगे जो अल्लाह को नाराज कर दे। आजमाइश सिर्फ इस बात की नहीं होती कि आप करते क्या हैं, आजमाइश इस बात की भी होती है कि आप जबान से निकालते क्या हैं। अगर खुशी के मौके पर आपकी जबान आपके काबू में नहीं है और शिद्दत गम के मौके पर आपकी जबान आपकी काबू में नहीं है तो आप अपने ईमान की खैर मनाए। नॉर्मल हालात में तो सब कुछ ठीक है, जब ना आदमी गुस्सा हो ना आदमी खुशी से उड़ रहा हो, ऐसे हालात में तो हर शख्स जो है वो ठीक है, दुरुस्त चलता है। लेकिन जब ज्यादा खुशी का मौका हो, जब ज्यादा परेशानी का मौका हो, उस वक्त आदमी की जबान को देखा जाता है। कुल्लु इनाइन यमदहु बिमा फीही, बर्तन से वो कुछ गिरता है, पड़ता है, नीचे गिरता है जो उसके अंदर होता है। तो ज्यादा खुशी के मौका पर जो बर्तन से गिरता है पता चले कि असल चीज इसमें ये पड़ी थी, और ज्यादा परेशानी के मौका पर बर्तन से जो कुछ गिरता है दिमाग और दिल से पता चला कि असल चीज इसमें ये पड़ी थी। इस ज्यादा खुशी या इस ज्यादा जोर से, खुशी के जोर से या गमी के जोर से इसका ढक्कन खुल गया और वही चीज असल में बाहर आई जो अंदर थी। ये बाकी चीजें जो थी ये वैसे पड़ी थी, ये इसमें असल में रखी हुई नहीं थी, ये वैसे ही पड़ी थी। तो मैं इन दो दो तीन चीजों की तरफ आपको इस दर्स में, आज के दर्स में मुतवज्जे करना चाहता था। हमेशा कोशिश की जाए कि अपनी जबान को वो हमारी काबू में हो, कहीं ऐसा कलमा हमारी जबान से ना निकले कि जो हमारे रब को नाराज करने वाला हो। क्यामत के दिन हम देखे और मैं कह रहे थे कि ये तो उसकी, अच्छा हम कहें ये तो हमें, मुझे पता ही नहीं था कि ये बात इतनी गलत होगी। दूसरी बात यह है कि वो इस्तलाहात, वो टर्म्स, वो लताइफ, वो अल्फाज जब वो अब जबान से निकालते हैं। पिछले दिनों मैंने बताया साथियों को, हम गाड़ी में आ रहे थे तो बातों बातों में दोस्त अहबाब बैठे हुए थे, तो बातों में एक बात आ गई, फलान बात जो मंतिकी अंजाम तक पहुंचाई गई तो मैंने उनकी इस्लाह करनी चाहिए। मैंने कहा ये अल्फाज गलत है, आपको पता है इसका पस मंजर क्या है भाई? इस बात को मंतिकी अंजाम तक पहुंचाना, मंतिकी अंजाम, आपको पता है ये मंतिकी, मंतिक ये यूनानी इस्तिलाह है। मंतिक का जिक्र जब होता है तो इससे यूनान की टर्म मुराद होती है, यूनान की इस्तिलाह मुराद होती है। तो यूनान का अकीदा था और इस मंतिक के अंदर ये बात शामिल की गई, हमारे मदरसों में भी ये बात पढ़ाई जाती है। ये उस्ताद का काम है कि वो बच्चों को समझाए कि कुफर की बात है, उनका अकीदा है। वो फलसफा जब आप यूनान का पढ़ेंगे जो हमारे मदरसों में पुराना फलसफा, जिस जो मौजूदा फलसफे की बुनियाद है, पता नहीं अब तो लोगों ने छोड़ दिया होगा, लेकिन जब हम पढ़ते थे तो हमने पढ़ा। उसमें ये बात है कि जब किसी कजिए, किसी मुकदमे की बुनियादें, किसी कजिए के मुकदमे, किसी बात की बुनियादें जब जमा हो जाए, उनको इलल कहते हैं। इलल, इलल अरबा, चार इलतें हैं यूनानी फलसफे में, कहते हैं चार बुनियादें हैं, चार इल्लतें हैं, सबब है, सोर्स है, फर्स्ट सोर्स जिसको आप कहें, बुनियादी चीजें, वो अगर जमा हो जाए तो उसका नतीजा ये होगा कि नतीजा लाजमन आएगा। सवाल पैदा नहीं होता कि ये जमा हो जाए और नतीजा ना निकले। इसका मतलब ये है कि नऊज बिल्ला, खुदा चाहे या न चाहे, मंतिकी अंजाम का माना यह होता है कि जब वो चारों बातें जमा हो जाएं तो कोई चाहे या कोई न चाहे उस पर वो असर मुरत्तब होगा। तो कहते हैं मंतिकी अंजाम तक पहुंचाई गई बात, यानी जिसके अंजाम तक लाजमन जाना था, किसी के चाहने या न चाहने से वो रुकता नहीं था। तो मैंने साथियों की इस्लाह की, मैंने कहा देखो इसके पस मंजर को भी और सोचो कि इसका मतलब क्या होता है। हालांकि हमारे यहां बड़े बड़े अच्छे और समझदार और बड़े, हमारे बड़े अजीम लोग ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, जरूरी नहीं है कि। मैंने एक दफा मौलाना गौर रहमान साहब से रास्ते में पूछा, अल्लाह ताला उनकी मगफरत फरमाए, हम रास्ते में जा रहे थे, मैंने कहा मौलाना आपने ये हुजूर लफ्ज पर सोचा है? कहते क्या मतलब है तुम्हारा? मैंने कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हुजूर का लफ्ज, हाजिर, हुजूर,
حاضر کی جمع, کیا یہ اس عقیدے کی نشاندہی نہیں کرتی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ پہ حاضر ناظر ہیں؟ یہ حضور کا لفظ کہیں 100 سال 200 سال 300-400 سال پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کبھی استعمال ہوا ہے؟ تم نے ایک عجیب بات کی طرف توجہ دلائی. میں نے کہا سوچے اس بات, میں تو نہیں جاتا, کبھی کبھی ہماری زبان سے بھی نکل جاتا ہے یہ لفظ. حضور ہم احترام کے لیے بولتے ہیں, یعنی ہمارے ذہن میں اس کا مطلب احترام ہوتا ہے, لیکن ہمیں نہیں معلوم کہ حضور کا لفظی معنی حاضر ہونا ہے. حاضر ہونا فعول مبالغے کے لیے بھی ہے, مصدر کے لیے بھی ہے. حضور مبالغے کے لیے تو فعول آتا ہے, لیکن مصدر کے لیے فعول آتا ہے. تو حضور یا حاضر کی جمع ہے یا مصدر کا صیغہ ہے. تو ہم احترام کے لیے تو بولتے ہیں, اسی معنی میں حضرت بھی ہے, ہر کسی کو حضرت کہتے ہیں, حضرت. تو یہ اردو میں یہ لفظ استعمال ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اتنا بڑا گناہ تو شاید نہیں ہوگا, لیکن میں سمجھتا ہوں نامناسب تو ہے. اس کے بجائے اگر محترم احترام کا کوئی ایسا لفظ ہو, اور ہم جب بھی لکھتے بھی ہیں تو حضرت ابو ہریرہ, حضرت, تو بہرحال ان چیزوں کی طرف توجہ کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سمجھ کی اور عمل کی اور توجہ کی اللہ تعالیٰ توفیق دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه.